press the bell icon for all updates from Khabri Hindustan. रणवीर सिंह अच्छी तरह जानते हैं कि सुर्खियों में बने रहने के लिए क्या करना होता है। कभी अपने लुक्स तो कभी अपने अभिनय तो कभी दीपिका पादुकोण से अपने रिलेशनशिप के चलते रणवीर हमेशा सुर्खियों में छाए रहते हैं। और अब एक बार फिर रणवीर ने किया है कुछ ऐसा जो बन गई है खबर। आपको बता दें कि अब स्विट्जरलैंड में रणवीर सिंह एक नाम की ट्रेन दौड़ेगी। यह तो आप जानते हैं कि रणवीर स्विट्जरलैंड टूरिज्म के ब्रांड एम्बेसडर है और फिलहाल स्विट्जरलैंड में छुट्टियां बिताने गए हैं। कहा जा रहा है कि स्विस टूरिज्म जल्द ही रणवीर के नाम की ट्रेन पटरियों पर दौड़ाएंगे। इस ट्रेन का नाम होगा रणवीर ऑन टूर। रणवीर पहले ऐसे इंडियन है जिसके नाम की ट्रेन विदेश में दौड़ेगी।